सब्सक्राइब करें बिलाल टेक चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिलाल टेक की जानिब से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज की वीडियो में दोस्तों आपको बताया जाएगा लैपटॉप का फ़ैन जो बहुत ज़्यादा शोर करता है उसको किस तरह ठीक किया जा सकता है। तो आइए बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो की तरफ चलते और करते हैं स्टार्ट। वेलकम बैक फ्रेंड्स, ये है दोस्तों हमारा लैपटॉप। अब मैं इसको आपको ऑन करके दिखाऊंगा कि आया ये किस तरह शोर करता है। तो जी दोस्तों, अब हम लैपटॉप को करेंगे डिसेंबल। जी दोस्तों, लैपटॉप हो चुका है डिसेंबल। दोस्तों, इसके फैन के ऊपर आपने उंगली की मदद से इसको खटखटाना है। जब अच्छी तरह आप इसको खटखटाएंगे तो इसमें जितनी भी डस्ट वगैरह है वो ऑटोमेटिकली फैन बाहर फेंक देगा। तो ये देखें दोस्तों, लैपटॉप का फैन जो है वो रुक गया है। इसका मतलब है कि इसमें से डस्ट जो है वो निकल चुकी है और ये 100% वर्क कर रहा है। लेकिन अभी हमारा काम खत्म नहीं हुआ। तो जी दोस्तों, इसके पायदार हल के लिए हम CTC में थोड़ी सी MBC मिला के इसके फ़ैन के ऊपर डालेंगे। जैसे ही आप इसके फ़ैन के ऊपर डालेंगे तो वो CTC और MBC इसमें मिक्स हो जाएगी और जितनी भी डस्ट वगैरह है वो बिल्कुल निकाल देगा। और इसके बाद दोस्तों ये देखें, फ़ैन हमारा रुक चुका है, लैपटॉप हमारा ऑन है। बड़ी एहतियात से लैपटॉप को कर देना असेंबल करने के बाद भी ये दोस्तों बिल्कुल भी शोर नहीं कर रहा। इतना सा काम था। दैट्स इट। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।